लेटेस्ट जनरेशन का ना पीसी चाहिए, ग्राफिक कार्ड बाद में लगाना है। अच्छा, तो ग्राफिक कार्ड बाद में लगाना है। हाँ जी। तो आइए आपको दिखाते हैं एक बहुत ही प्योर CPU बेस्ड, बहुत ही हाई कोर प्रोसेसर जो कि अपना होने वाला है इंटेल i5 का प्योर अपना CPU बेस्ड रहने वाला है। आइए दिखाते हैं इसमें कंपोनेंट्स। इंटेल i5 14 जनरेशन का प्रोसेसर है जिसके अंदर इनबिल्ट ग्राफिक्स यूज़ किए गए हैं। इसके अंदर काफ़ी अच्छे कोर्स मिलने वाले हैं आपको। थ्रेड्स भी 16 GB रैम DDR5 रहने वाली है। B760 मदरबोर्ड DDR5 गीगाबाइट का रहने वाला है। 450 वॉट की पावर सप्लाई गीगाबाइट की तरफ से रहने वाली है। 1 TB की NVMe क्रूशल की तरफ से रहने वाली है। और 5 फैन का ARGB कैबिनेट जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल लुक देने वाला है इस PC बिल्ड को। तो फटाफट आइए लेने इस PC बिल्ड को MK एंटरप्राइजेज एंड स्टोर में। थैंक यू।